हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं फिर से आपके सामने में आ गया और दूसरे वीडियो लेके। मेरा आज का टॉपिक हो गया है मैक्सटा ड्रॉप के। देखिए, मैक्सटा ड्रॉप क्या है, किसी मरीज को दिया जाता है और उसका सिम्टम क्या है, उसका डोजेस कैसे है, सारे के सारे डिटेल्स में आज की वीडियो में बता रहा हूँ। वीडियो पूरे तक देखिए, स्किप मत कीजिए। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो अब आते हैं हम मेन टॉपिक पे। देखिए, मैक्सटा की जो ड्रॉप है वो एक जीरो बेबी को लेके अप टू 9 मंथ तक बेबी को दिया जाता है। देखिए, आजकल जो बेबी का नाक बंद हो जाते हैं, सर्दी जुकाम, नजल कंजक्शन, थोड़ा बस खांसी भी है, तो उस समय मरीजों ने सांस लेने में तकलीफ होता है, थोड़ा हल्का सा बुखार भी रहता है। उसके उससे उसी कंडीशन में आपको मैक्सटा ड्रॉप दिया जाता है। तो मैक्सटा ड्रॉप देने के बाद मरीज का बुखार भी छोड़ देगा, हल्का सा बुखार रहेगा, एक बुखार भी छोड़ेगा, सर्दी जुकाम भी ठीक हो जाएगा, हल्का सा खांसी भी ठीक हो जाएगा। वो आपका न्यू बॉर्न बेबी को भी दिया जाता है। ये देने का डोजेस होता है, न्यू बॉर्न बेबी को दिया जाता है आपका 4-5 ड्रॉप करके दिन में 3 बार करके दिया जाता है। और 8-9 महीने की बच्चा होगा तो उसको 10 से 12 ड्रॉप करके दिन में 3 बार करके दिया जाता है। एक बात ख्याल रखिएगा, बच्चे को कभी डोज ज़्यादा मत दीजिए। ज़्यादा डोज देने में तकलीफ हो सकता है, बाद में कुछ उसका रिएक्शन भी आ सकता है। इसलिए हमेशा बच्चे को हिसाब से, डोज का हिसाब से फिजिशियन के डोजेस मुताबिक ही दीजिए। और ये टोटल चढ़ने में उसके लगभग 2 से 3 दिन लगेगा। 3 दिन बाद अपने आप ठीक ठीक हो जाएगा। नमस्ते दोस्तों।